बंटी देखो बेटा, पानी चल रहा है देखो। देखिए क्या सुंदर है। खड़ा है देखो बेटा, देख नीचे से निकल रहे हैं एकदम पानी और नीचे से। सनसेट इन हिंद महासागर, सॉरी, सनशाइन इन हिंद महासागर। सनराइज हम बोल रहे, सनराइज तो बोले सनराइज इन हिंद महासागर। फोटो भी खींचा मैंने तो अपना मोबाइल से फोटो लो। बादल खड़ा हो देख देख बेटा, बाबू तो देखो भगवान, देखो बेटा भगवान कैसे लाल है, देखो बेटा भगवान, भगवान को तो देखो वैसे कैसे है। देख बेटा कैसे लाल है। दिख रहा है ना, क्यों बोल रहे हैं इतना? सनशाइन हिंद महासागर। क्या हुआ? लो बेटा, आप तुम इधर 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 है बेटा, फिर ये चीज देखने के लिए ले लिया बाबा बादल गड़बड़ा दिया, मतलब तो निकल रहे हैं, बादल घेर के रखे हैं। पूरा सामने करके कैमरा इतना तेज है, थोड़ा स्थिर स्थिर कीजिए तब तो देखने में